सांस फूलने का इलाज, सांस की तकलीफ़ का इलाज, अस्थमे का इलाज, ब्रीथिंग प्रॉब्लम का इलाज, दमे का इलाज। सांस की बीमारी जिसमें इंसान का सांस लेना तक दोभर हो जाता है, इंसान चाहते हुए भी सांस नहीं ले पाता। बिगड़ता लाइफ स्टाइल, मुख्तलिफ बाहर के खानों में मिलावट की वजह से लोगों में सांस की बीमारी का मर्ज बढ़ता जा रहा है। जिन लोगों को सांस की बीमारी है, अगर वो आयुर्वेदिक तरीके से इस बीमारी का इलाज करें तो वो इस बीमारी को हरा सकते हैं। आज मैं आपको एक ऐसी आयुर्वेदिक दवा बताने जा रहा हूँ, इस दवा की वजह से आप आसानी से सांस की इस बीमारी को हरा सकते हैं। हमारे किचन की अहम चीज़ कलौंजी सांस का आयुर्वेदिक इलाज है। इसका इस्तेमाल खाने पकाने की और खाने की कई चीज़ों में किया जाता है। कलौंजी अपनी खुशबू के अलावा कई बीमारियों में भी काम आती है। वैसे तो सांस की बीमारी दूर करने के कई तरह की दवाइयाँ मौजूद हैं। जहाँ ये दवाइयाँ फ़ायदा देती हैं तो वहाँ इसके कई साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। लेकिन अगर आप सांस जैसे मोज़ी मर्ज़ को तरीके से हराना चाहते हैं, ऐसे कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी ना हो, तो कलौंजी इसके लिए एक बेहतरीन इंतखाब है। कलौंजी में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ओमेगा एसिड, ओमेगा 6, ओमेगा 3, ओमेगा 9 जो कि सांस की नाली के मसल्स को ढीला करके इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है, जिसकी वजह से खांसी, दमा, ब्रोंकाइटिस ठीक हो जाता है। कलौंजी में कुछ अलग फ़ायदे भी हैं, जैसा कि हाल ही में हुए एक रिसर्च में पाया गया कि कलौंजी के बीज में सांस की बीमारी में मुब्तला शख्स के फेफड़ों को अंदर से मजबूत बनाकर सूजन के खिलाफ लड़ने में मदद मिलती है। कलौंजी का इस्तेमाल सांस के मरीज को राहत का एहसास देती है। कलौंजी में थाइमोकोइनून और नेजलोन भी पाए जाते हैं जो कि फेफड़ों की सूजन को कम करते हैं और अंदरूनी दर्द भी कम कर देते हैं। सांस की बीमारी में कलौंजी का इस्तेमाल, सांस की बीमारी में कलौंजी को पीस लें और पानी या दूध के साथ मिक्स करके इसका इस्तेमाल करें। इसके अलावा आप इसे असली शहद के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस नुस्खे के मुसलसल इस्तेमाल से आपको सांस की बीमारी से जल्द छुटकारा मिल सकता है और इससे आपका इम्यूनिटी सिस्टम भी मजबूत होगा, जिसकी वजह से आप और भी कई बीमारियों से बच सकते हैं। याद रहे, ये नुस्खा कदीम है और सदियों से चला आ रहा है। सब्सक्राइब, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो बनाए मेहरबानी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों से कहें। सब्सक्राइब करने से होता है हमारा जो चैनल है वो ग्रो करता है, आगे बढ़ता है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।